आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से मैंने परचेज कर लिया है कंप्यूटर। यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा आप लोगों का कितना सुंदर कंप्यूटर ये दिख रहा है। ये रहा कीबोर्ड, ये रहा माउस और ये देखिए ये रहा सिल्वर प्ले बटन। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से मुझे सिल्वर प्ले बटन भी मिल चुका है बहुत पहले का। मैंने उसको सेटअप तैयार करने के लिए पैकिंग भी करा दिया है। ये रहा आप लोग का सीपीयू, जिसे आप लोग कंप्यूटर का ब्रेन यानी मस्तिष्क भी कहते हैं। और इधर के साइड में देखिए कितने अच्छे तरीके से ये सेटअप तैयार होने वाला है। और सीपीयू के अंदर क्या क्या रहता है, मैंने कहाँ से परचेज किया है, ये सारा सिस्टम इस वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए, आपको कंफर्म हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे बात करता हूँ डायरेक्ट। यहाँ पे देखिए सबसे पहले बोर्ड आपको दिखेगा एसके टेच इन्फो का, ठीक है। और आइए सर से बात करते हैं। भैया आपका नाम क्या हुआ? सौरभ गुप्ता। सौरभ गुप्ता। सबसे कम प्राइस में लैपटॉप कहाँ तक मिल जाएगी? सबसे कम प्राइस में आपको अगर न्यू में चाहिए तो 22,500 से स्टार्टिंग है। 22,500 से स्टार्टिंग। स्टूडेंट के लिए कितना कम प्राइस का आ जाएगा? स्टूडेंट के लिए हमारे पास अगर बजट कम है तो सेकंड हैंड लैपटॉप भी अवेलेबल है, जो कोराई 5 में है, कोराई 3 में है, जो कि 10,000 से स्टार्ट है और 16-17,000 तक आपको बढ़िया लैपटॉप मिल जाएगा सेकंड हैंड में। हाँ। नया में लैपटॉप कौन कौन सा कंपनी का रखे हैं? हमारे पास मल्टी ब्रांड आउटलेट है, आसूस है, एचपी है, डेल है, लिनोवो है, सारे ब्रांड हमारे पास मिल जाएंगे। और साथ में असेंबल कंप्यूटर भी अवेलेबल हो जाएगा 6500 रुपए में। 6500 से स्टार्टिंग कंप्यूटर की है। और सीमा आप वीडियोग्राफी के लिए लेना चाहते हैं या मिक्सिंग के लिए लेना चाहते हैं या एडिटिंग के लिए लेना चाहते हैं, अलग अलग प्राइस में है। मतलब मिनिमम से मिनिमम 50,000 के आसपास जो है आपको एडिटिंग और गेमिंग के लिए पीसी मिल जाएगा। उसके ऊपर आपको 14 जनरेशन में चाहिए, i9 में चाहिए, i7 में चाहिए, जिस रेंज में चाहिए कंप्यूटर आपको 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख तक मिल जाएगा आपको। अभी मैंने कंप्यूटर असेंबल कराया, देख सकते हैं यहाँ पे सारी चीज़ें रखी गई हैं। और बाकी इधर के साइड में ये आपका मॉनिटर है जो कि काफ़ी अच्छा है, 27 इंच का है। और सर के ही दुकान से मैंने परचेज किया, अभी 50,000 तक का असेंबल मैंने कराया है। और बाहर के साइड में CPU रखा गया है, जिसमें A to Z यदि आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, प्रोसेसर क्या होती है, रैम क्या होती है, SSD क्या होती है, तो आप आकर सर से बात करेंगे। यदि आप गोरखपुर में एंट्री करते हैं, शाही मार्केट में एंट्री करते हैं, तो SK टेच इन्फो सर से जरूर आप लोग बातचीत करेंगे और इन्फॉर्मेशन लेंगे। और यहाँ पे आने के बाद यदि आपको कंप्यूटर परचेज करना है या नहीं करना है, फिर भी आप लोग जानकारी के लिए जरूर आएंगे सर के पास। और यहाँ पे इनका जो मोबाइल नंबर शो हो रहा होगा स्क्रीन पे, उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप गोरखपुर के शाही मार्केट में एंट्री करेंगे और ये SK टेच इन्फो पूछेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी। सर आप अपना एड्रेस बता दीजिए एक बार। SK इन्फोटेक, शॉप नंबर 4, शाही मार्केट, सिनेमा रोड, गोलघर, गोरखपुर एड्रेस है। और पिछले 17 साल से आप लोग की सेवा कर रहे हैं। और हमारे वहाँ रिपेयरिंग भी होता है, असेंबल भी होता है, मदरबोर्ड भी रिपेयर होता है, लैपटॉप भी रिपेयर होता है, हर तरह के काम, जितने भी IT के काम है, नेटवर्किंग से लगाए और सारे प्रिंटर वगैरह सब रिपेयर होते हैं। और न्यू कंप्यूटर का भी अरेंजमेंट करते हैं हम लोग। चाहे आपको रिपेयरिंग कराना हो, चाहे आपका न्यू कंप्यूटर लेना हो, ठीक है, या न्यू लैपटॉप लेना हो, तो सर से जरूर बात करेंगे। इनका 2 दुकान चलता है, एक ये चलता है और एक रिपेयरिंग वाला चलता है, ठीक है। इन स्क्रीन पे आपको मोबाइल नंबर शो हो रहा होगा, वहाँ से आप लोग कांटेक्ट करेंगे। और मैंने कैसे रिपेयरिंग कराया ये वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। थैंक यू सो मच। आइए हम आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ, एक एक चीज़ें। आपको यदि कंप्यूटर परचेज करना होगा तो यहाँ पे जरूर आइएगा। ये है आप लोग का कैबिनेट जो कि काफ़ी अच्छा है। और ये आप लोग का 68 GB का रैम, जो कि आप लोग का ये काफ़ी क्रूशियल का काफ़ी बेस्ट कंपनी माना जाता है। और यहाँ पे FW ग्रीना का आप लोगों का SSD है। और बाकी ये सारे सामान रखे गए हैं। आइए एक एक चीज़ें हम लोग असेंबल करके डायरेक्ट वीडियो में दिखाते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us